वगैरह बताएंगे। ओ भाई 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 अरे भाई माशाल्लाह माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू चेक कैटल अपडेट। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो फाइनली हम आ गए हैं थारू कैटल फार्म पे। देख सकते हैं यहाँ पर बछड़ों की माशाल्लाह कलेक्शन, बछड़ों की कलेक्शन सारी मौजूद है। दिखाते हैं सारा माल इनका। नीचे कर लें भाई, 2 दांत बछड़ा माशाल्लाह, ठीक है। वजन के अंदर तकरीबन 6 मन प्लस है। एक बछड़ा ये है, ये भी तकरीबन 6.5 मन का बछड़ा है माशाल्लाह। बहुत ही खूबसूरत बछड़ा, नाव जलर वाला माशाल्लाह, 2 दांत के अंदर। एक बछड़ा ये है, ये भी देख ले, प्योर साहिवाल नस्ल के अंदर है माशाल्लाह। ये तकरीबन 7 मन प्लस के अंदर है बछड़ा। बछड़े की हाइट चेक कर ले, नाव कलर चेक कर ले माशाल्लाह, बछड़े की खूबसूरती है। एक जोड़ी ये खड़ी हुई है, ये भी दोनों बछड़े हैं, ये भी देख लें भाई। ये माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बछड़ा है जोड़ी में। ये भी तकरीबन 4.5 मन प्लस के बछड़े हैं। एक ये बछड़ा है, ये बछड़ा भी 2 दांत। ये भी माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत, वजन के अंदर 5.5 मन प्लस बछड़ा है। ये भी ये थारो कैटल फार्म, लोकेशन गुलशन मेमार, बिलावल स्टेडियम नियर। गूगल मैप के ऊपर भी इनकी लोकेशन मौजूद है। ये देखने भाई बछड़ी खुल पाई, ये भाई ने बछड़ी दिखाता है माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत बछड़ी है ये, बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह। ये बछड़ी भी 2 दांत है, कुर्बानी वाली है माशाल्लाह। और इसके अंदर जो आपको डिमांड होगी वो इनका नंबर आपको दिया हुआ होगा स्क्रीन पे, उनसे आप रब्ता कर लें, आके विजिट कर लें। चीज़ें देखें माशाल्लाह, सारी यूनिक चीज़ें माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही ज़बरदस्त माल है इनके पास। अब आएँ चेक करें, उसके बाद जो है आपको इंशाल्लाह रेट वगैरह बताएंगे। ओ भाई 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 अरे भाई माशाल्लाह, बछड़ी देख सकते हैं। ये देख ले भाई माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत, वजन के अंदर तकरीबन 6 मन प्लस बछड़ियाँ हैं। दोनों नौकरी है माशाल्लाह, ठीक है। ये दोनों 2 दांत हैं, देख लें, गुलाइयाँ चेक कर लें माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत, बिल्कुल गोल मटोल बछड़ियाँ। इसके अलावा बछड़ियों की कलेक्शन भी काफ़ी ज़्यादा है, सब आपको दिखाते हैं। ये देख लें कि बूरी है बछड़ी, और चेक कर लें भाई, ये भी तकरीबन 4.5 मन 5 मन तक है वजन के अंदर, देख लें। एक ये बछड़ी खड़ी हुई है लाल कलर के अंदर, काफ़ी हेवी वेट में है ये भी 2 दांत। ये खड़ी हुई है वाइट नुकरी, ये भी माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत, ये भी 2 दांत है। देख लें, आपको करीब से क्लोज दिखा देता हूँ, ये चेक कर लें भाई। एक ये बछड़ी आ गई है माशाल्लाह, ये भी तकरीबन 6 मन प्लस वेट के अंदर बछड़ी है। थारो कैटल फार्म, लोकेशन गुलशन मेमार। एक ये माशाल्लाह बहुत ही यूनिक चीज़ है, प्रिंट के अंदर माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बछड़ी है। कलर में तकरीबन ये भी 6 मन प्लस बछड़ी है, ये भी देख लें। इसी के साथ ये है, ये भी तकरीबन सेम वेट के अंदर है, ये भी बहुत आउट क्लास माशाल्लाह खूबसूरत। ये देख लें भाई, ये बछड़ी आ गई, ये भी 2 दांत। एक ही भाई ने बछड़ा खोला हुआ माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत है। आपको दिखाते हैं क्लिप से। माशाल्लाह, सब इसकी हाँ हाँ
ये आपको दिखा रहा हूँ भाई, ये सारी छोटी बछड़ियाँ नॉर्मल रेंज के अंदर तकरीबन 3 लाख 2.5 लाख इस रेंज के अंदर की बछड़ियाँ हैं ये सारी माशाल्लाह। ये भी बहुत ही खूबसूरत माल है। ये देखें सारी, ये सब नॉर्मल रेंज के अंदर बछड़ियाँ खड़ी हुई हैं। सब बछड़ों की कलेक्शन एक लाइन वो पूरी आपको मैंने बछड़ों की दिखा दी है। कॉन्टैक्ट नंबर इनका स्क्रीन पे आ जाएगा, जिस भाई को भी कॉन्टैक्ट करना वो कर ले। थारो कैटल फार्म, ये देख लें माशाल्लाह ये बछड़ी। बाकी सारी उस तरफ की बछड़ियाँ खड़ी हुई हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ क्लोज करके। ये देख लें भाई माशाल्लाह, ये भी बहुत खूबसूरत बछड़ी है, तकरीबन 3.5 मन प्लस है वेट के अंदर। ये सब प्रिंट वाला माल है माशाल्लाह पंजाब का। ये देख लें ये खुली हुई घूम रही है, रखी रही है अगले साल की। पलाई वगैरह का भी इनके पास जो है सारा इंतज़ाम होता है, ठीक है। तो अगर आप लोग यहाँ से परचेज़ करके यहाँ पलाई करवाना चाह रहे हैं तो वो भी हो जाएगी। वीडियो को एंड करते हैं, फिर मिलेंगे आप लोगों के साथ एक नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुँच सके।